दोस्तों ये आ गया है हमारा ट्रिनिटी PA75X का बॉक्स, जो कि हमने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था। साथ ही हमें उसके ये रसीद मिली है जिस पर जानकारी है कि ये ऑर्डर किसने और कहां से किया है। दोस्तों हम इस बॉक्स को अब ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या हमें अवेलेबल हुआ है अमेज़ॉन की तरफ से। तो दोस्तों इस बॉक्स को जैसे ही हम ओपन करते हैं तो हमें एक बॉक्स उसके अंदर और मिलता है जिस पर कीबोर्ड के बारे में बेसिक जानकारी दी है कि इसमें कौन कौन सी ट्यूनें हैं, कितनी इंडियन ट्यून हैं और किसने इसमें इफ़ेक्ट दिए हुए हैं, कितने फीचर्स हैं। और दोस्तों इस कीबोर्ड की एक तस्वीर भी इस बॉक्स पर बनी हुई है जिससे कि हम पता कर सकते हैं कि ये बॉक्स में किस प्रकार दिखता है। दोस्तों इसके साथ हमें एक स्टैंड मिली है जो कि काफ़ी मजबूत है और इस पर हम अपने नोट्स वगैरह रख सकते हैं और भी कुछ रख सकते हैं। दोस्तों ये हमारा कीबोर्ड रहा, जो कि हम अब इसको अपने काउंटर पर रख के आपको दिखाते हैं किस प्रकार दिखता है। दोस्तों ये रहा हमारा कीबोर्ड, जो कि हमें इस रेंज में काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड मिला है ट्रिनिटी की तरफ से। दोस्तों इसका मेन वॉल्यूम स्टार्ट स्टॉप बटन है लाल कलर में, और दोस्तों इसको हम अब रैपर से अलग करते हैं। दोस्तों इसके पीछे देखें तो इसके पीछे हमें एक अडेप्टर मिला है जिससे कि हमारा कीबोर्ड ओपन होता है। इस अडेप्टर के बिना हमारा कीबोर्ड ओपन नहीं होगा। तो दोस्तों हम देखते हैं अडेप्टर किस प्रकार है। दोस्तों अडेप्टर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिख रहा है मुझे, जो कि अमेज़ॉन की तरफ से हमें मिला है। इसमें लगभग 2 मीटर केबल लंबी है जिससे कि हम दूर बैठकर भी अपना कीबोर्ड चला सकते हैं। दोस्तों इसको हम अब लगाते हैं और देखते हैं क्या इस कीबोर्ड की क्या फीचर्स हैं और आपको बताएंगे। दोस्तों ये इस कीबोर्ड में हमें एक अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है जो कि अच्छी दिखने में है और जलती है तब और अच्छी लगती है। दोस्तों अभी आप देख लीजिए, जैसे ही हम इसमें अडेप्टर लगाएंगे तो हमारी डिस्प्ले जल जाएगी। और दोस्तों इसमें दोनों तरफ 3 स्पीकर अच्छी क्वालिटी के दिए हुए हैं जो कि काफ़ी तेज़ वॉल्यूम के साथ हमें सुनाई देते हैं। दोस्तों ये लग गई हमारी स्टैंड जिस पर हम अपना मोबाइल, नोट्स और भी कुछ रख सकते हैं, और ये हमारी डिस्प्ले जल चुकी है। दोस्तों इसके पीछे पैनल की बात की जाए तो इसके बैक पैनल में काफ़ी सुविधाएं हमें अवेलेबल अमेज़ॉन की तरफ से कीबोर्ड में हुई हैं। और ये रहा ट्रिनिटी का लोगो जो अच्छी बड़ी लिखावट के साथ हमें मिला है। और दोस्तों इसकी बटन क्वालिटी की बात की जाए तो क्या ही कहने, इस बटन क्वालिटी में हमें ये अच्छे कीबोर्ड को मार दे रहा है। दोस्तों दिखने में बहुत अच्छा लुक है इस कीबोर्ड का। कोई ये नहीं कह सकता कि आपको इतनी कम रेंज का कीबोर्ड और इतना अच्छा कीबोर्ड है। इतना अच्छा कीबोर्ड है कि कोई ये नहीं कह सकता कि ये सस्ता कीबोर्ड है। दोस्तों इसकी डिस्प्ले देखते हैं तो कितनी बड़ी डिस्प्ले और ब्लू कलर की एक लिक्विड डिस्प्ले के साथ हमें ये कीबोर्ड मिला है। साथ ही इसके नीचे 8 मेमोरी हैं जो कि हमें इस कीबोर्ड में सबसे अच्छा फीचर मिला है। इसके स्पीकर देखिए कितने क्वालिटी भरे स्पीकर हैं। 3 स्पीकर एक तरफ और 3 स्पीकर दूसरी तरफ लगे हैं। ये इसका मेन बटन है वॉल्यूम का, और इसके दोस्तों ये कुछ रिमोट की तरह कंट्रोलिंग बटन है जिससे कि हम अपने इंडियन स्वर और सारे स्वर ढूंढ सकते हैं कि कौन सा स्वर कितनी नंबर पर है, और सारी रिदम इस बटनों से कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों ये हमारी कीज रही बहुत लंबी बड़ी। दोस्तों और हमारे वीडियो को आप पूरा देखते रहिए अंत तक। और दोस्तों इस कीबोर्ड के अंदर के सारे फीचर्स और अंदर की सारी बातें हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको कीबोर्ड के बारे में कुछ ही दिनों में आपको इस कीबोर्ड की अंदर की जानकारी मिल सकती है। दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहिए, और दोस्तों हम इसको आपको पूरी जानकारी के साथ बताएंगे कि इसके अंदर क्या क्या है और क्या क्या फीचर्स इसमें अवेलेबल हमें ट्रिनिटी की तरफ से मिले हैं। दोस्तों बजाने में काफ़ी